વેલકમ ટુ ધ ઓટો શો અને હું છું તમારી વીકલી અપડેટર દીપાલી ગઢવી. Recently in Ahmedabad, KTM held a super stunning stunt show and full of adventurous and risky stunts performed karta jova malya MTV stunt mania fan Tony and tena team members Still Silencers. Large number of Ahmedabadis have heated up the stunt show by giving the great response. It seems like the interest of youngsters in adventurous activities is growing day by day. So let's check out the view of Mr. Ishwinder Singh Khurana about the event. अहमदाबाद में ये जो आपने स्टंट शो ऑर्गेनाइज किया है तो उसके पीछे का मेन पर्पस क्या है आपका? ओके, लेट मी टेल यू अबाउट KTM. KTM इज अ नंबर वन यूरोपियन मोटरसाइकिल कंपनी एंड ऑलमोस्ट 15 मंथ्स वी हैव लॉन्च्ड इन इंडिया. सो इन दिस 15 मंथ्स KTM इज द नंबर वन प्रीमियम ब्रांड ऑफ मोटरसाइकिल इन इंडिया. वी हैव 71 डीलरशिप अक्रॉस इंडिया विच इज द मोस्ट पेनिट्रेटेड नेटवर्क इन द प्रीमियम ब्रांड. सो the purpose and the objective of doing a stunt show in Ahmedabad was to show the performance of the KTM Duke 200. In this category, this is the most powerful bike with the best power to weight ratio. And so we wanted to show to the audience of Ahmedabad what is the performance of this bike. कैसा रिस्पॉन्स आपने एक्सपेक्ट किया था अहमदाबाद से और कितना एडवेंचरस रहा ये स्टंट शो? ओके, let me tell you, the atmosphere of Ahmedabad is very energetic. It is highly electrifying. We were expecting a good number of people, but Ahmedabad people are highly enthusiastic bikers. So we could find at least around 2,000 odd audience who have come here to have a look and to celebrate our success in India. So we are really happy to do this. This event in Ahmedabad. अगर ऑडियंस की बात करें तो कैसा क्राउड देखने मिला? Only youngsters थे या फिर all kind of audience? I would say that we got all enthusiastics of Ahmedabad. So there was youth which was there, there were women they were there, and there were kids who wanted to watch the performance of the bike. So Ishwinder Singh Khurana ना जनावे प्रमाणे after a huge successful stunt show. They have launched the super sports bike RC8 કે જે આકર્ષણનું કેન્દ્ર બન્યું હતું અને સાથે સાથે MTV સ્ટંટમેનિયા ફેમ ટોની કે જે ટોપ 3 માંના એક હતા. ટોની અને તેમની ટીમ સ્ટીલ સાયલેન્સર્સ નું પરફોર્મન્સ જોઈને સૌ કોઈ બોલી ઉઠ્યા, વાવ, વોટ અ પરફોર્મન્સ. ટોની સફર્ડ એન ઇન્જરી ટુ હિઝ હેડ વાઇલ ડુઇંગ અ સ્ટંટ ફોર ધ ગ્રાન્ડ ફિનાલે ઓફ MTV સ્ટંટમેનિયા એન્ડ ધેટ્સ વાય હી કુડન્ટ વિન ધ કોમ્પિટિશન એન્ડ ટોની કન્ટિન્યુ ધ ડેરિંગ સ્ટંટ્સ એન્ડ સ્પોર્ટિંગ સ્પિરિટ. And definitely we can say for his passion and dedication for stunt activities, people will never forget the stunt rider Tony. Tony અને તેના દ્વારા બનાવવામાં આવેલી ટીમ સ્ટીલ સાયલેન્સર સાથે વાત કરતા જાણવા મળ્યું ટોની નું પેશન અને ટ્રુ સ્પિરિટ. Amazing, fabulous. Okay, तो जितना adventure expect किया था उतना ही adventurous था या फिर ठीक था? ठीक ठाक था, but not bad. It's very good. Okay, MTV stunt में या फिर Tony आया था, तो कौन से stunt के जो थे वो ज्यादा पसंद आए? जो विली करना था और जो आग के ऊपर से जंप करना था बाइक का, वो amazing, extraordinary, superb. Okay, तो mostly youngsters यहाँ आए हुए हैं या फिर सारे टाइप का crowd? सारे टाइप का क्राउड है. एंड ऑफ द शो यू हैव लॉन्च्ड RC8, सो टेल मी समथिंग अबाउट दैट बाइक. ओके, RC8 वी हैव अनवील्ड इट इन अहमदाबाद. वी वांटेड टू शोकेस आवर प्रोडक्ट्स टू अहमदाबाद बाइकर कम्युनिटी. सो फॉर दिस वी वांटेड टू अनवील द
super bike, which is RC8. And just to tell you about RC8, it is 175 BHP and 1190cc bike. And in this category, this is one of the most premium category super bike in KTM. भवानी, हाय, टोनी एंड आसिफ। आसिफ, ओके, तो जो उनकी टीम है पूरी, और फर्स्ट ऑफ ऑल तो इट्स प्लेजर हैविंग यू ऑन अवर ऑटो शो। और बात करें अगर स्टंट की, तो स्टंट मेनिया से लेके अब तक की आपकी जो जर्नी है लाइफ की, कैसी रही? वैसे तो स्टंट मेनिया से लेकर अब तक की नहीं है, स्टंट मेनिया से पहले से लेकर है, क्योंकि मुझे 10 ईयर्स हो चुका है स्टंट राइडिंग करते हुए। आई एम ए प्रोफेशनल स्टंट राइडर एंड माय टीममेट्स आर आल्सो प्रोफेशनल स्टंट राइडर्स। और मैं एमटी स्टंट मेनिया से पहले से स्टंट राइडिंग कर रहा हूँ। बस एमटीवी से एक नाम जुड़ गया कि हाँ यार, ये एक बंदा है टोनी करके, और वहाँ से स्ट्रगल, उससे पहले से स्ट्रगल चल रहा था, और उसके बाद एक हाइप पे स्ट्रगल चला है और अभी तक चल ही रहा है, और हमें कंटिन्यूस अपने स्ट्रगल को चलाना है, क्योंकि हमें स्ट्रगल करना बहुत अच्छा लगता है। ओके टोनी, अगर बात करेगी एक ग्रुप के बगैर कोई भी एक हाइट्स पे पहुंचना इम्पॉसिबल है, तो यू हैव अ ग्रेट टीम, तो आपसे पूछे कि किस तरीके से आप इनसे जुड़े इस सफर में? बहुत पुरानी बात है, बचपन की बात है, जब स्कूल जाया करते थे, स्कूल से कभी बंक मार के घूमने जाया करते थे, मैं टोनी को देखा करता था। जयपुर का पहला बंदा है जो स्टंटिंग किया करता था, वो देखता है बोले यार ये बंदा कौन है, एक टायर पे चला के जा रहा है भाई। इससे मिला, इससे बात करी, फिर इसके साथ फ्रेंडशिप हुई काफ़ी टाइम, तो 2-3 साल तक नॉर्मली फ्रेंडशिप रही। फिर इसने कहा बोले कि यार तू भी स्टंटिंग कर, साथ मिलके करेंगे, मज़ा आएगा, पूरा एक टीम बनाएंगे बहुत अच्छी वाली। फिर उसके बाद से देख लो 5 साल हो गए हम दोनों को करते हुए, और शुरू से लेके अभी तक करते हैं, और मेरा गुरु है स्टंटिंग के अंदर। ओके, और गुरु और चेले की बात हो गई, बात करें आपकी, तो आपकी क्या स्टोरी है? जी मैं तो उससे टोनी से मिला हूँ 5 साल पहले, जब भवानी मेरे को फर्स्ट टाइम लेकर, फर्स्ट बार लेकर आया था स्टेडियम, जब मैंने देखा कि टोनी बहुत लंबे लंबे विलियम मारता था बहुत, तो मैं देख के बहुत पागल था, मैंने मेरे को भी सीखना है स्टंटिंग, तो मैंने टोनी से बोला कि टोनी भैया मुझको भी सिखा दी स्टंटिंग। ओके, तो टोनी जी मतलब इन दोनों के गुरु, आपसे अगर पूछे तो आपको ये क्रेज कहाँ से आया? मेरे को ग्रेस, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा मैं इनका कोई गुरु नहीं हूँ, बस इनकी थोड़ी बहुत हेल्प करता हूँ। मैं बहुत गिरा हूँ, मुझे बताने वाला कोई था नहीं, मैं चाहता हूँ कि मेरे साथ वाले वो कभी गिरे नहीं, उनके लगे नहीं, मैंने बहुत चोटें खाई हैं इस वजह से। और मैं स्टार्टेड माय करियर इन 2003, और सबसे पहले मैं नॉर्मल स्टंट राइडिंग करता था, राजस्थान में मैं पहला स्टंट राइडर हूँ जिनने स्टंट राइडिंग को एक अलग लेवल पे लेके गया, रिस्पेक्ट दिलाई, और प्रॉपर आज बहुत से शहर हैं इंडिया में, पर इंडिया में साउथ में एक प्रॉपर जगह जहाँ गवर्नमेंट ने दे रखा है कि स्टंट राइडिंग कर सकते हो आप प्रॉपरली,
वेल वी विश यू गुड लक फॉर दैट। और आपने जैसे बोला कि हमसे भी कई टैलेंटेड है वर्ल्ड में अगर देखने जाए, तो आप ये मानते हो कि आपको जैसे स्टंट में या MTV का एक टैग आपके साथ जुड़ा तो आपको उससे एक हाइट्स मिली, तो आप ये मानते हो कि फेम में अगर कोई बंदा आ जाता है तभी वो ऊपर हो सकता है? मैं बोलना चाहूँगा ऐसा ज़रूरी नहीं है कि फेम में आने पर यार आप हार्ड वर्क करोगे ना। देखो एक बात बताऊँ, ये ब्रूसली के लिए कोई वो नहीं, टैलेंट शो चालू नहीं हुआ था, ब्रूसली के लिए कोई सीरियल चालू नहीं हुआ था, आज वो वर्ल्ड में बहुत ऊपर हाइट्स पे रहता है, वो एज ए मेरा गुरु भी है। पर अगर उसके लिए तो मूवीज़ बाद में बनना चालू हुई, उससे पहले वो अपनी आर्ट में मशहूर था। तो जो कर रहे हो कम से कम उसमें मशहूर रहोगे ना तो अपने आप आपको फेम मिल जाएगा यार, फेम खुद पीछे दौड़ेगा। क्योंकि स्टंट मेनिया में मैं स्टार्टिंग में दिल्ली में ऑडिशन देने गया था, पर कलकत्ता में मुझे रिस्पेक्टफुली बुलाया गया था कि टोनी यू आर द ओल्ड स्टंट राइडर ऑफ इंडिया, क्योंकि दिल्ली में मेरा सिलेक्शन नहीं हो पाया था किसी प्रॉब्लम की वजह से, पर कलकत्ता में मुझे मेरे मेहनत की वजह से, हार्ड वर्क की वजह से बुलाया गया था। और आज मैं जो कुछ भी हूँ, मेरी टीम जो कुछ भी है, बस सिर्फ और सिर्फ ये मेरे गुरु हैं यार। और मेरा सपना है, मतलब मेरी लाइफ की स्टोरी है एकलव्य की तरह, बस जिंदगी भर अब तक 9 साल हो गए मैंने देखते आया हूँ, इनका एड्रेस पता है, ये बार्सिलोना टैरागोना स्पेन में रहते हैं, पर मिलने की बहुत इच्छा है, बस कभी मिल नहीं पाया। और अपने आप को उनको उन जैसा बनाने में लगा हुआ हूँ कि मुझे बस इस गेम के लिए रिस्पेक्ट लेनी है, रिस्पेक्ट और कुछ भी नहीं। ओके, एंथुसियास्टिक अग्रेसिव मैन, कूल डाउन फर्स्ट ऑफ ऑल। और अगर आपकी पर्सनल लाइफ के बारे में, हाँ बिल्कुल आना ही चाहिए, वो दिखा रहा है आपका जो जो आप कर रहे हो वो हार्डवर्क और आपका लगाव दिखा रहा है। और अगर बात करें आपकी पर्सनल लाइफ की, तो अगर एक स्टंट मैन की बात करें तो पर्सनल लाइफ में बहुत सारे सेक्रीफाइसेस करने पड़ रहे हैं, तो आपके बारे में हम जानना चाहेंगे आपकी पर्सनल लाइफ के बारे में। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहूँगा कि लोगों को एक गलत फहमी है, स्टंट मैन और स्टंट राइडर होता है, हम लोग स्टंट राइडर्स हैं, दो तरह के होते हैं, स्टंट मैन एंड स्टंट राइडर। स्टंट मैन जो फिल्मों में स्टंट करते हैं, ये हवा में गाड़ी कूदाना, बाइक को हवा से छोड़ देना, पैराशूट से कूद जाना, वो लोग होते हैं स्टंट मैन। अच्छा, तो अगर आपको फिल्म में कभी स्टंट मैन बनने का चांस मिला तो आप नहीं बनोगे? नहीं, हम लोग अगर फ्री स्टाइलिंग के थ्रू स्टंट राइडिंग, अगर ऐसी स्टंट राइडिंग का कुछ मौका करेंगे या ऐसा कुछ बनवाएंगे शो के अंदर या कहीं भी मूवीज में, तो हम श्योर करेंगे। पर ये हवा में कूदाना, बाइक को इधर उधर चलाना, पैराशूट से कूद जाना, ये हम लोग नहीं करेंगे। Okay. तो हम लोग स्टंट राइडर्स हैं। बात करें पर्सनल लाइफ की, जो मेन क्वेश्चन था, अगर उसके बारे में बात करें तो किस तरीके से सेक्रीफाइसेस करने पड़ते हैं या हार्ड वर्क जो आपने अभी बोला, तो पर्सनल लाइफ को आपने कैसे किस तरीके से दोनों चीज बैलेंस करते हो? सबसे बड़ी बात यार, लाइफ में बहुत फाइट की है, हर जने से फाइट करी है, पेरेंट्स से, सोसाइटी से, और मतलब जितने भी पुलिस वाले होते हैं। स्टार्टिंग करियर मेरा ऐसा था कि एक जने को, मेरे फ्रेंड को, मेरे को इसलिए लेके आना पड़ता था मेरी कॉलोनी से कि तू उस मोड़ पे खड़ा रहना, पुलिस की वैन आए तो बता देना। कभी कभी बहुत बार पकड़ती थी, पर धीरे धीरे फ्लो चलता रहा। और मुझे जयपुर राजस्थान के मीडिया का बहुत सपोर्ट है, मेरी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं वो लोग, उनके सपोर्ट की वजह से, मनीष फ्रॉम पत्रिका, ये एडिटर हैं, उनने मुझे सपोर्ट की वजह से आज मेरे पास गवर्नमेंट से अप्रूव्ड प्रॉपर ट्रैक है, स्टेडियम, जहाँ मैं स्टंट राइडिंग करता हूँ, मैं सिखाता हूँ। और देखो, अगर इस ये जो गेम है, अगर इसको आप प्रोफेशनली लोगे ना तो सेक्रीफाइसेस तो भरे पड़े हैं यार, भरे पड़े हैं। तो जिस तरीके से इसमें खतरा भी बहुत है, डेयरिंग की बात करें तो मतलब ये जो आपने चूज किया है वो फुल ऑफ एडवेंचरस रहा है, तो कभी ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ कि बहुत ज्यादा आपको लगी हो या फिर घर वालों से प्रेशर आया हो कि नहीं अब ये बंद करो? इंसिडेंट मैं दिखाऊंगा तो आप लोग सब शॉक हो जाओगे, क्योंकि मेरी लाइफ में बहुत खतरनाक इंसिडेंट हुआ था। उसके बाद किसी के पेरेंट्स मुझे लगता नहीं स्टंट राइडिंग के लिए अलाउड करेंगे। अगर आप नहीं प्रॉब्लम हो तो मैं दिखाऊं क्या हुआ था, प्रॉब्लम नहीं होगी? नहीं नहीं, कोई प्रॉब्लम, उसको देख के शॉक हो जाते हैं सब। अरे नो प्रॉब्लम, नो प्रॉब्लम। 36 स्टिचेस, माय गॉड, ये हुआ कैसे था, हम जानना चाहेंगे। कुछ था मजा बस इस गेम के अंदर, मैं इस गेम से इतना प्यार करता हूँ कि इसके होने वाले लाभ और इसकी होने वाली हानि दोनों से प्यार है, कोई लोड नहीं है, क्योंकि इस गेम को मुझे आगे बढ़ाना है यार, मैं इस गेम का क्रांतिकारी हूँ और ये मेरी टीम भी। अहमदाबाद में जो स्टंट शो हुआ उसकी बात करें तो कैसा रहा, रिस्पांस कैसा रहा अहमदाबाद की ऑडियंस की तरफ से? सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा कि KTM इज गुड बाइक, एकदम मतलब वो मेरी तरह एग्रेसिव है, वो जितना मैं अग्रेसिव हूँ ना उतना वो बोले आजा बेटा टक्कर देते हैं एक दूसरे को, वो वैसी है भाई। KTM 200 NS बेस्ट स्टंट बाइक है और बेस्ट राइडिंग बाइक है, और यहाँ के अहमदाबाद के लोगों के लिए तो मैं ये कहना चाहूँगा लव यू, सारे पागल है। Okay, thank you so much guys. It's once again pleasure having you on our show. Thank you so much. Okay friends, to aata apni sathe Tony and temni team Still Silencer na member, cameraman Anil Sainzade, Deepali Gadvi, Sandesh News, Ahmedabad.
અગ્રણી એસયુવી ઉત્પાદક મહિન્દ્રા એન્ડ મહિન્દ્રા લિમિટેડે આજે વિશ્વ સ્તરીય એમ હોક એન્જિન થી સજ્જ નવી એચ સિરીઝ ઝાયલોની અમદાવાદ ખાતે રજૂઆત કરી હતી. પાવરફુલ એચ સિરીઝમાં વિશાળ શ્રેણીના વેરિયન્ટ ઉપલબ્ધ છે, જેમાં પ્રારંભિક H4, H8 તથા બધા જ ફીચર સાથેનું H9 વર્ઝન, કે જે વોઇસ કમાન્ડ ટેકનોલોજી, ક્રુઝ કંટ્રોલ, ડિજિટલ ડ્રાઈવ આસિસ્ટ સિસ્ટમ વગેરે જેવા વિશેષ ફીચર્સ પણ ધરાવે છે. નવી એચ સિરીઝની શરૂઆત રૂપિયા 8.38 લાખની એક સ્વરૂપ અમદાવાદ આકર્ષક કિંમતે થાય છે. लॉन्च किया है वो ज़ाइलो का एच सीरीज़ है. ये एच सीरीज़ की जो खासियत है, हमने मेन इसमें एम हॉक इंजन डाला है. एम हॉक इंजन से इसको ज़्यादा पावर मिलता है और उसकी पिकअप का इम्प्रूवमेंट होता है. उसके साथ साथ हमने इसमें हमारा लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वाला गियर बॉक्स डाला है. इन दोनों से पावर ट्रेन में पूरा जो बदलाव आया है, इससे ड्राइव में स्मूथनेस और इंजन की पावर के कारण जो पिकअप और स्पीड है उसमें बहुत सारे चेंजेस हैं. तो ये तो मेन जो है उसकी खासियत है. उसके अलावा जो कि हमने जब ज़ाइलो रिफ्रेश लॉन्च किया था तो हमने उसमें पूरा बाहर से जो मेकओवर किया था, उसमें फ्रंट ग्रिल, स्पोर्टी लुकिंग स्की रैक्स, वो सब भी इंट्रोड्यूस किया था. और इसमें सबसे बड़ी खासियत जो है वो वॉइस कमांड टेक्नोलॉजी है, जिसमें कि 30 के करीब आप कमांड इसमें दे सकते हैं. जैसे कि अगर आपको वाइपर चालू करना है तो आप मुंह से बोल के रादर देन हाथ से यूज़, तो इससे क्या है, सेफ्टी भी बढ़ती है और कन्वीनियंस भी बढ़ता है. देखिए, माइलेज एक ऐसा चीज़ है जो कि बहुत ज़्यादा निर्भर होता है ड्राइविंग पे और ट्रैफिक कंडीशंस पे. तो कोई भी आप गाड़ी ले लेंगे, ज़ाइलो ही नहीं, कोई भी गाड़ी ले लेंगे तो आपको सिटी माइलेज और हाईवे माइलेज पे करीब करीब 1 से 1.5 किलोमीटर का फ़र्क पड़ता है. हमारा जो ARAI टेस्ट हुआ है उसमें हमको 14.02 का एवरेज हाईवे कंडीशंस पे मिलता है. तो उसके अनुसार आप 1 या 1.5 किलोमीटर कम आपको सिटी में मिल सकता है. નવી એસ સિરીઝમાં કેન્દ્ર સ્થાને શક્તિશાળી અને અત્યાધુનિક એમ હોક એન્જિન છે, કે જે વિશ્વ સ્તરીય 120 પીએસ પાવર અને 280 NM ટોર્ક આપે છે, કે જે 14.2 કિલોમીટર પર લિટરની હાઈ માઇલેજ સાથે શહેરી માર્ગો અને હાઈવેઝ ઉપર સવારીનો શ્રેષ્ઠ આનંદ આપે છે. નવી એસ સિરીઝમાં EBD સાથે ABS, ડ્યુઅલ એરબેગ્સ, એક્સ્ટ્રા સ્ટેબિલિટી ટેકનોલોજી સસ્પેન્શન, રિઝર્વ પાર્કિંગ આસિસ્ટ અને એવા બીજા ઘણા બધા સેફ્ટી ફીચર્સ જોવા મળે છે. કાર્યક્ષમતા વધશે અને તેના સેગમેન્ટમાં વધુ ઊંચાઈઓ સ્પર્શાશે. હાઈ પાવર અને ગ્રેટ માઇલેજના લીધે અમને ખાતરી છે કે વ્યક્તિગત ખરીદનારાઓ માટે નવી ઝાયલો એચ સિરીઝ એક લોકપ્રિય પસંદગી બનશે. गुजरात हैज़ ऑलवेज बीन अ गुड मार्केट फॉर अस. और हमारे जो भी नए लॉन्च होते हैं, जैसे हमने इसके पहले XUV किया या ज़ाइलो का रिफ्रेश जब पहले लॉन्च किया था, हमको बहुत अच्छा रिस्पांस मिला है. तो हम उम्मीद करते हैं कि इससे हमारा वॉल्यूम्स और बढ़ेगा और हमारा मार्केट शेयर इम्प्रूव करने में हमको मदद करेगा. देखिए, बेसिकली इमीडिएटली आफ्टर दिस हम लोग हमारे एक डीलर मीट भी कर रहे हैं. उस डीलर के मीट में हम लोग डीलर्स को इसके बारे में पूरा एक्सप्लेनेशन देने वाले हैं. और हर एक डीलरशिप पे हम आज से लेके अगले 5-6 दिन के अंदर हर एक सिटी में, जो जहाँ भी हमारे डीलरशिप्स है वहाँ पे इसको लॉन्च करेंगे. तो उसे उस लोकेलिटी में इसका जो नॉलेज है वो बढ़ाएंगे और उम्मीद है कि आप लोगों के कवरेज से भी हमको पब्लिक तक पहुँचने में मदद मिलेगी. और उसके अलावा कुछ स्पेशल कैब कनेक्ट्स और एक्टिविटीज़, और जैसे मैंने प्रेजेंटेशन में दिखाया था कुछ POS जो कि पॉइंट ऑफ सेल मटेरियल होता है, वो सबसे हम इसकी पब्लिसिटी करके हम इसका सेल बढ़ाने की कोशिश. कि अभी हमने क्वांटो लॉन्च की थी, सबसे लेटेस्ट जो हमारी लॉन्च है क्वांटो है. उसके पहले हमने XUV लॉन्च किया था जो कि एकदम काफ़ी फेमस हुआ था. और ઓલ રાઈટ ફ્રેન્ડ્સ, સો ધીસ ઇઝ ઇટ ફોર ટુડેઝ એપિસોડ. વધારે ઇન્ફોર્મેશન અને લેટેસ્ટ અપડેટ સાથે હું તમને મળીશ નેક્સ્ટ એપિસોડમાં. અને આજનો એપિસોડ તમને કેવો લાગ્યો, ડોન્ટ ફર્ગેટ ટુ ગીવ યોર વેલ્યુએબલ ફીડબેક્સ ઓન અવર ઇમેલ ID. ટિલ ધેન, હેપી ડ્રાઈવ એન્ડ ગુડ બાય.